दोस्तों जय हिंद। ये होंडा सिटी ZX है, टाइप 3 मॉडल है। और इस गाड़ी का हम लोगों ने इंजन का काम किया था 2-3 दिन पहले, और अभी ये गाड़ी स्टार्ट है। इंजन आप देख सकते हो चालू है। तो दोस्तों इसमें एक प्रॉब्लम आ गई थी कि जैसे हम लोगों ने इंजन बनाने के बाद इसको चालू किया था 2-3 घंटे के लिए। तो 2-3 घंटे चालू होने के बाद जो है ना मिसिंग होने लगी गाड़ी में, और मतलब इंजन पूरा हिलने लगा। तो हम लोगों ने जो है गाड़ी बंद किया और चेक किया क्यों ऐसा हो रहा है। तो फ्यूल का इंडिकेटर लो दिखा रहा था, मतलब पेट्रोल जो है ना बहुत कम दिखा रहा था। तो डाउट पेट्रोल के ऊपर हुआ कि हो सकता है पेट्रोल कम है, इसकी वजह से भी हो सकता है। अभी गाड़ी चालू है, एकदम साइलेंट है इंजन। तो दोस्तों इसमें थोड़ा सा एक अजीब प्रॉब्लम हुआ था, जिसकी वजह से ऐसा प्रॉब्लम हुआ था। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये देखिए, इसका एक पेट्रोल का पाइप आता है, मेन पाइप। ये देखिए मेन पाइप है जो फ्यूल टैंक से लेके आपके इंजन कंपार्टमेंट में आती है। इसके अंदर और एक अटैचमेंट रहता है प्लास्टिक का पाइप का। तो ये जो पाइप है, ये पाइप फ्यूल टैंक से लेके आपका इंजन कंपार्टमेंट में आती है। मैं वो भी आपको दिखाता हूँ। तो फ्यूल टैंक से लेके आपका ये पाइप जो है पीछे की बाजू फ्यूल इंजेक्टर में आता है। फ्यूल इंजेक्टर का जो रेल पाइप होता है उसमें उसमें लगा हुआ रहता है। दोस्तों ऐसा हो रहा था, ये पाइप जाम हो गया था। मेरे को लगता है ये पहले से भी जाम रहेगा थोड़ा बहुत। तो अचानक से ना पेट्रोल आना बिल्कुल बंद हो गया। तो पाइप हम लोगों ने जब निकाला और गाड़ी को स्टार्ट किया या इग्निशन ऑन किया, तो फ्यूल है ना मतलब एकदम एकदम हल्का हल्का था। जैसे एक बार इग्निशन ऑन किया ना, तो पकड़िए 50 से 60 ml पेट्रोल आ रहा था। और अचानक से ऐसा हुआ, 2 घंटे गाड़ी जो है एकदम प्रॉपर चली। अभी देख सकते हैं आप, तो गाड़ी कितनी फर्स्ट क्लास साइलेंट एकदम स्टार्ट है। तो 2 घंटे बराबर चली, उसके बाद ऐसा प्रॉब्लम हुआ। तो हम लोगों ने इसके अंदर 10 लीटर पेट्रोल भी डाला, और पेट्रोल डालने के बाद भी गाड़ी चालू नहीं हो रही थी। तो फ्यूल का जो है पाइप निकाला, और पाइप निकालने के बाद देखा तो इसमें जो है पेट्रोल ही नहीं आ रही थी। जैसा आना चाहिए वैसा आ ही नहीं रही थी, बिल्कुल एकदम कम। और उस पाइप, ये जो पाइप है, इस ये जो पाइप है, इस पाइप के अगर ये साइड से फूंक मारेंगे ना, वो साइड से हवा निकलती नहीं है। मतलब इस लेवल में, इस लेवल तक ये जाम है। तो इसकी वजह से क्या हो गया था, पेट्रोल नहीं आ रहा था और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो फ्यूल टैंक खोला, और फ्यूल टैंक खोलने के बाद जो है ये दूसरा पाइप सेकेंड हैंड ला के डाला है, और अभी गाड़ी एकदम फर्स्ट क्लास स्टार्ट है। देखो ऐसे भी प्रॉब्लमें जो हैं गाड़ी में आती है। और अचानक से अब 2 घंटे गाड़ी एकदम परफेक्ट चली, और अचानक से ऐसा प्रॉब्लम आ गया। और फिर उसके बाद हम लोगों ने ये फ्यूल का पाइप जो है रिप्लेस किया, और अभी गाड़ी एकदम फर्स्ट क्लास स्टार्ट है, कोई दिक्कत नहीं है अभी। तो यही प्रॉब्लम दोस्तों, अचानक से देखो ऐसा प्रॉब्लम भी आ सकता है। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।